बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शदीद गरज चमक के तूफ़ान पाकिस्तान में दाखिल। आज रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान यानी कल इतवार 12 जुलाई के दौरान मानसून सिलसिले से मज़ीद आंधी शदीद गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिशों का इम्कान। बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। अपने इलाके का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट करें। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर एक नज़र डालते हैं तो पाकिस्तान के कुछ बालाई इलाकों से मानसून और मगरबी हवाओं के टकराव से बारिशों का सिलसिला शुरू हो चुका है, जो कि आज रात शिद्दत अख्तियार करेगा और वक्फे से 14 जुलाई तक जारी रहने का इम्कान। आज रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान यानी कल इतवार 12 जुलाई के दौरान मानसून सिस्टम से पेशावर, मर्दान, स्वाबी, न्यूशोरा, चरसदा, कोहाट, अंगू, करक, बन्नू, लकी मरवत, देरा इस्माइल खान, टोंक, पटग्राम, मनसेर, एबटाबाद, हरीपुर, शांगला, सोवाद, दीर, बालादीर, जेरे दीर, बुनरी, मालाकंड, बाजोड़, मोहम्मद, खैबर, कोरम, औरंगजाई, वजीरिस्तान, लिया, तुंजा, कोट सुल्तान, कोट अद्दू, डेरा गाजी खान, राजनपुर, रेमियार खान, सादकाबाद, चोलिस्तान, अहमदपुर, बावलपुर, लियाकतपुर, लोधरा, जलालपुर, पीरवाला, मुल्तान, बिहाड़ी, खानीवाल, कबीरवाला, हासिलपुर, फोर्ट अब्बास, बावलनगर, मियांवाली, अटक, तेगजिला, इस्लामाबाद, मरी, गुज्जर खान, चकवाल, खोशाब, जोराबाद, सरगोदा, साहिवाल, जंग, टोबा, टेकसंग, चीचावतनी, फतेहपुर और फैसलाबाद, लाहौर, कसूर, ननकसाब, ओकाड़ा, पतोकी, गुजरांवाला, हफ्जाबाद, सियालकोट, गुजरात, झेलम और मंडी वालदीन, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान, कोलो, बारखान, हरनई, लोरालई, किला अब्दुल्ला, किला सिफिल्ला, योब, सोई, डेरा बुगटी, सिब्बी, खुस्तार, जेकाबाद, शिकारपुर, लारकोना, शहदादकोट, सखर, ओस्ता, मोहम्मद, गम्बट, खैरपुर, रतादेरो, पनवाकिल, घोटकी, कश्मोर, लारकोना, दादूमी, तेज हवाओं, आंधी, शदीद गरज चमक के साथ कहीं तेज तो कहीं पर मूसलाधार बारिशों का इम्कान है। मजीद होगा वही जो अल्लाह ताला चाहेगा। अल्लाह हाफिज़।